इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ Realme फ़ोन में कीबोर्ड टाइपिंग साउंड को कैसे इनेबल करते हैं। इसके लिए सबसे पहले सेटिंग्स पर क्लिक करते हैं। उसके बाद इसे नीचे स्लाइड कर एडिशनल सेटिंग्स पर क्लिक करते हैं और अब कीबोर्ड एंड इनपुट मेथड पर क्लिक करते हैं। जीबोर्ड पर क्लिक करते हैं, प्रेफरेंसेस पर क्लिक करते हैं, इसे नीचे स्लाइड करते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ लिखा है साउंड ऑन की प्रेस। यह बाय डिफ़ॉल्ट डिसेबल किया हुआ है। इसे यहाँ क्लिक कर इनेबल करते हैं और अब यह सेटिंग इनेबल हो चुका है। अगर आप कीबोर्ड टाइपिंग के वॉल्यूम को बढ़ाना चाहते हैं तो यहाँ क्लिक कर इसे आगे की तरफ मूव करते हैं। आप इसे कहीं पर भी सेट कर सकते हैं। उसके बाद ओके पर क्लिक करते हैं। इसे बैक करते हैं। इस वीडियो के अंत में मैं आपसे यह कहना चाहता हूं कि अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। थैंक्स फॉर वॉचिंग। बाय।